फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज एक और फैक्ट्स के बारे में जानते हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं। तो चलिए फिर प्रारंभ करते हैं बिना देर किए। फैक्ट नंबर 20। क्या आप जानते हैं अगर आपका आँख खुला है तो आप नहीं छींक सकते? यस गाइज, यू हर्ड बिट करेक्ट। अगर आपका आँख खुला है तो आप छींक नहीं पाओगे क्योंकि एक इनवॉलेंट्री एक्शन है। चाहे तो आप घर में भी ट्राई करके देख सकते हैं। यह एक फैक्ट है। कैसा लगा आपको यह फैक्ट सुनकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।